ये नोकिया फ़ोन की फुल आवाज़ है बिल्कुल, और इसकी वॉल्यूम बिल्कुल ही अच्छी, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। ये नोकिया का 215 4G मोबाइल है। ये इसका बॉक्स है। मैंने नोकिया से कहा कि मेरे फ़ोन का मुझे रिफ़ंड दे दीजिए। उन्होंने कहा कि हमारी कोई रिफ़ंड की पॉलिसी नहीं है। ये बिल्कुल बहुत ही ख़राब बिहेवियर है नोकिया का मेरे लिए। नहीं तो ये, क्योंकि ये फ़ोन जो है ये मैंने अपने पापा के लिए ख़रीदा था, जिनको तो थोड़ा सा ऊंचा सुनाई देता है और वो थोड़ा सा लाउड सुनते हैं। आवाज़ इसकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और बिल्कुल ही बहुत ही बैड बिहेवियर है नोकिया का मेरी ओर से। मैं नोकिया की इस फ़ोन से बिल्कुल ही असंतुष्ट हूँ। ये फ़ोन, मैं यही आशा करता हूँ कि आप को में से कोई भी इस फ़ोन को परचेज नहीं करेगा। ये फ़ोन बिल्कुल ही अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और रिक्वेस्ट की कोई इसे बाय ना करे प्लीज़। और नोकिया, आपको भी ये बताना चाहता हूँ कि मेरे फ़ोन का रिफ़ंड वापस दे दीजिए प्लीज़ मुझे। क्या क्योंकि मैं अपने फ़ोन को दोबारा से रिप्लेसमेंट की जगह पे मैं कुछ और दूसरी कंपनी का फ़ोन ले सकूँ। प्लीज़ नोकिया, प्लीज़, आई रिक्वेस्ट यू। ये बिल्कुल भी अच्छा फ़ोन नहीं है। इसके अलावा बिल्कुल स्पीकर बिल्कुल ही लाउड नहीं है, बिल्कुल डाउन है। आई एम नॉट हैप्पी। थैंक यू।